الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فقد قال الله عز وجل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله العظيم. معزز و محترم ناظرین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ ہماری تاریخ کا منفرد رمضان المبارک آ رہا ہے. انشاءاللہ کل ہم سب روزے سے ہوں گے، لیکن یہ روزے یا یہ رمضان المبارک بالکل الگ قسم کا رمضان المبارک ہوگا. وہ تراوی کے روح پرور مناظر، وہ سحرخانی کے دلچسپ اور خوبصورت نعتوں یا حمدیہ کلام کے ساتھ ہمارا اور آپ کا سننا یا اس سے لطف اندوز ہونا، افطار پارٹیاں یا اس کے علاوہ وہ چہل پہل افطار کے وقت کی، اس قسم کی چہل پہل سے، اس قسم کے روح پروا مناظر سے یہ بالکل الگ قسم کا رمضان المبارک ہوگا. لیکن میں کہوں گا کہ اللہ تبارک و تعالی جو بھی کرتا ہے اس میں ہماری بھلائی ہوتی ہے، چاہے ہماری سمجھ میں آئے یا نہ آئے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ ایک عرصے سے اب یہ رمضان المبارک جو تھا ایک اینول فیسٹیول بن چکا تھا، ایک سالانہ میلہ بن چکا تھا. ہنگامہ آرائی تھی، چہل پہل ہوا کرتی تھی، کھانے پینے کا بڑا بندوبست ہوتا تھا، شاپنگ بہت زیادہ ہوتی تھی اور خوب چہل پہل. اس کے علاوہ جس مقصد کے لیے روزے فرض کیے گئے تھے اس مقصد کی طرف بہت کم دھیان ہوتا تھا ہمارا. مجھے لگتا ہے کہ شاید اللہ تبارک و تعالی نے امسال شاید اسی لیے تھوڑا سا ہٹ کر، اور ایسے بھی آپ دیکھیں گے کہ ایک ہی قسم کا جو سلسلہ چلا آ رہا تھا، مونوٹونی جسے ہم کہتے ہیں، یکسانیت بالکل ایک قسم کا، اس میں تھوڑی سی جدت آ جائے گی، تھوڑا سا ٹیسٹ بدلے گا. اور یہ جو اجتماعی طور جتنی بھی یہ مراسم عبودیت ہوا کرتے ہیں، ان سے شاید آج ہم انفرادی سطح پہ انفرادی طور اپنی اپنی تربیت کا بھی دھیان کریں گے. حالانکہ اجتماعی طور جو عبادت ہوتی ہے، اجتماعیت کا اس کا بھی اپنا ایک اثر ہوتا ہے، اور انتہائی ضروری ہے کہ ہمارا ظاہر اور باہر بھی اس کی گواہی دے کہ ہم ایک اللہ کے ماننے والے ہیں، اللہ کے فرما بردار ہیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمارا باطن بھی اس کی شہادت دے کہ واقعی ہم اللہ کے فرما بردار، اللہ کے موتی اور نبی محترم صلی اللہ علیہ وسلم کے فرما بردار ہیں. تو اس سال ہم زیادہ تر اپنی انفرادی تربیت کی طرف توجہ دیں گے. شاید آج ہمیں یاد آ جائے گا کہ روزوں کا اصل مقصد کیا ہے. یہی جو آیت کریمہ میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہے، اللہ کا ارشاد ہوتا ہے یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. اے ایمان والو، تم پر روزے فرض کیے گئے جس طرح سے تم سے پہلے لوگوں پر فرض کیے گئے تھے. لعلکم تتقون، شاید کہ تم متقی بن جاؤ، شاید کہ تم پرہیزگار بن جاؤ، شاید کہ تم اللہ کی نافرمانی سے رکنے والے بن جاؤ. ہم دیکھیں گے کہ روزوں کا یہی مقصد، اہم ترین مقصد تھا کہ ہماری زندگی میں تقویٰ آ جائے، خدا خوفی آ جائے، اللہ کی خشیت آ جائے ہمارے دلوں میں. لیکن اس کی کمی محسوس ہو رہی تھی کہ ہمارا سارا زور جو ہوا کرتا تھا وہ ظاہر پر ہوتا تھا اور باطن کی طرف ہماری بہت کم توجہ جاتی تھی. ابو الحسن علی ندوی رحمۃ اللہ علیہ نے بڑی خوبصورت بات کہی ہے. انہوں نے کہا ہے کہ یہ تو اللہ کا فضل ہے کہ امت مسلمہ بدنیت نہیں ہے، لیکن بے نیت ضرور ہے. یعنی ہماری جو بھی عبادات ہیں
उनमें हम नियत का बहुत कम ध्यान देते हैं, बहुत कम ख्याल रखते हैं कि कोई इबादत जो हम कर रहे हैं किस नियत से कर रहे हैं, इसका मकसद क्या है। कोई हम नियत से बिल्कुल खाली हमारे दिल होते हैं। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है, अल मुतअब्बिदु बिला फिकहिन कल हिमारी फितहून, कि एक ऐसा इबादत गुजार जो बगैर सोचे समझे इबादत पर तदब्बुर और तफक्कुर किए बिना जो इबादत करता है उसकी मिसाल कोहलू के बैल की तरह है। जिस तरह कोहलू का बैल होता है, उसे जब चलाया जाता है वो चक्की के इर्द गिर्द घूमता है, उसे अपना मालिक चलाता है, वो चलता है लेकिन उसे मालूम नहीं होता है कि मैं क्यों घूम रहा हूं। तो जो बगैर सोचे समझे इबादत करने वाला उसकी मिसाल भी ऐसी बयान की गई है। लिहाजा एक अहम तरीन ये जो हमारी जिंदगी में कैसे चेंज आएगी, हमारी जिंदगी में तब्दीली कैसे आएगी, उसका जरिया एक या उसका एक टूल, उसका एक हथियार वो ये रोजा है। और इस रोजों के जरिए अगर हम चाहेंगे नियत के साथ, इसलिए फरमाया है प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने, मन साम रमजान ईमान वहतिसाबन गुफिर लहू मा तकद्दम मिन ज़म्बी, जिस शख्स ने भी रमजान के रोजे रखे मगर ईमान और एहतसाब के साथ, उसके पिछले सारे गुनाह माफ। ये एहतसाब क्या है? यही वो सेल्फ इंट्रोस्पेक्शन जिसको हम कहते हैं कि हम रोजे से हैं लेकिन जांच रहे हैं अपने आप को, अपनी नियत को देख रहे हैं, क्या उसी नियत से रखे जा रहे हैं, क्या कोई तब्दीली आ रही है, क्या हमारे दिलों में अल्लाह की मोहब्बत जो है उसमें इजाफा हो रहा है, क्या हमारे दिलों से दुनिया की मोहब्बत जो है वो खत्म हो रही है, कम हो रही है, क्या माल की मोहब्बत में कोई कमी आ रही है। यानी सेल्फ इंट्रोस्पेक्शन जो है हम देखें साथ साथ। इसी तरह जो आपने फरमाया बुखारी और मुस्लिम की यह हदीस है, अबू हुरैरा रज़ी अल्लाहु तआला अन्हु इसके रावी हैं। इसके साथ ही आपने ये भी फरमाया, मन काम रमजान ईमान वहतिसाबन गुफिर लहू मा तकद्दम मिन ज़म्बी, जिसने कयाम लैल किया, रात को जो खड़ा रहा अल्लाह के सामने, कयाम किया, सजदा किया, लेकिन वो कयाम भी उसने किया ईमान और एहतसाब के साथ, उसके पिछले सारे गुनाह माफ हो गए। हम देखें इस सिलसिले में भी क्या हमारा कयाम ऐसा ही हुआ करता है। आज एक मौका मिला है, हसीन मौका है, बहुत अच्छा मौका है कि हम घरों में हैं, बिल्कुल कम तादाद में घर के ही लोग नमाज अदा कर रहे हैं, घर के ही लोग हम उनके साथ ही नमाज अदा कर रहे हैं, तरावी अदा कर रहे हैं। उसमें हम देखें कि जब भी हम नमाज पढ़ें क्या उसी अंदाज से हमारी नमाज या हमारे नवाफिल अदा हो रहे हैं जिस अंदाज से अदा किया करते थे हमारे और आपके महबूब पैगम्बर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उनके बारे में आप सब जानते हैं कि एक बार वो नमाज अदा कर रहे थे, जब शाम को उन्होंने कयाम लैल के सिलसिले में खड़े हुए नमाज शुरू की और एक ही आयत को बार बार दोहराते रहे, हत्ता असबह, यहां तक कि सुबह हो गई, यानी एक ही आयत को रिपीट करते रहे, मुसलसल पढ़ते रहे। तो वो आयत क्या थी? वो आयत कुरान मुकद्दस की सूरतुल माईदा में है, 118 आयत नंबर, इन तुअज्जिबहुम फइन्नहुम इबादुक, कि अल्लाह अगर तू इन्हें अजाब दे तो ये तेरे बंदे हैं, तो ये तेरे ही बंदे हैं। वइन तगफिर लहुम फइन्नका अंतल अज़ीज़ुल हकीम, और अगर तू इन्हें माफ कर दे तो बेशक तू अजीज और हकीम है, तू जबरदस्त है, तू दाना है। इस आयत को बार बार दोहरा रही थी, गोया दूसरे लफ्ज में ये एक दुआ है। इस आयत को बार बार आप दोहरा रहे हैं, दुआ कर रहे हैं, इससे अंदाजा होता है कि आपको पूरी इंसानियत से किस कदर मोहब्बत थी। इस आयत का पस मंजर अगर आप देखेंगे, ईसा अलैहि सलाम की दुआ है जो अल्लाह से करेंगे, लेकिन यहां आप देखें कि प्यारे नबी अलैहि सलातु वस्सलाम को किस कदर मोहब्बत है पूरी दुनिया इंसानियत से, कि रात को बिल्कुल अल्लाह के साथ ताल्लुक मजबूत किए हुए और बार बार इस आयत को दोहरा रहे सुबह तक। गोया जब हम कयाम लैल के लिए खड़े हो जाएं, आज ही से हम शुरू करने जा रहे हैं, तो इस अंदाज से करें कि हम गुफ्तगू कर रहे हैं अल्लाह के साथ, हम अल्लाह से अपने गुनाहों की मगफिरत तलब कर रहे हैं और हम पूरी इंसानियत की बख्शिश की दुआएं कर रहे हैं, उनकी हिदायत की दुआएं कर रहे हैं। और एक और रिवायत है कि आप जब रात को शुरू करते थे नमाज, तो जब नमाज के दौरान कोई रहमत वाली आयत आती, जिस आयत में रहमत का जिक्र होता, तो आप फौरन दुआ करते अल्लाह से रहमत तलब फरमाते, और अगर अजाब का तज़किरा होता उस आयत में तो आप फौरन अजाब से अल्लाह की पनाह मांगते, अजाब से बचने की दुआ करते। और इसी तरह से तस्बीह वाली आयत होती तो आप उस वक्त तस्बीह बयान करते, अल्लाह की पाकी बयान करते।
और हज़रत आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमाती हैं कि एक रात मैं देख रही हूँ कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम जब नमाज के लिए खड़े हो गए, क़याम लैल के लिए खड़े हो गए, तो जब एक रकत में रुकू से खड़े हो रहे थे, समी अल्लाहु लिमन हमीदा जब आपने पढ़ी तो मुसलसल दोहराते रहे, काफी देर तक इसी को दोहराते रहे, समी अल्लाहु लिमन हमीदा। वो आप अंदाजा कर सकते हैं कि वो किस कदर नजदीक थे उस वक्त अपने अल्लाह के, और बार बार दोहरा रहे थे समी अल्लाह, सुन लिया अल्लाह ने, लिमन हमीदा जिसकी तारीफ की गई। हमारा भी अगर ऐसा ही ध्यान होगा इसी किस्म के शौक और जौक के साथ, और अल्लाह को बिल्कुल हाजिर और नाजिर जानकर, सिर्फ इतना ही नहीं कि वो हमें देखता है बल्कि इस कदर हमारी कोशिश हो कि हम देख रहे हों अल्लाह को, कहना का तरा हो कि जो अल्फाज आए हदीस पाक में, गोया हम देख रहे हो अल्लाह को देख रहे हों, और बार बार इस आयत को वो दोहरा रहे थे, इस दुआ को दोहरा रहे थे। हम भी इसी अंदाज से समझें और पढ़ें और ध्यान दें इस तरफ कि हमारा जो ये रोजों का मकसद है क्या वो हासिल हो रहा है हमें, या फिर वही अलमुताबिद बिला फिकहिन की बात है कि बगैर समझे इबादत करने वाले की मिसाल कैसी बयान की गई है। और फिर आज इस बात को भी हम समझें कि अल्लाह तबारक व ताला ने जो आज हमें बंद किया है, एक हिसाब से अपने घरों से निकाल दिया है, सिर्फ इसलिए कि हमारी कोताहियां हैं, हमारी गलतियां हैं, लेकिन इस सिलसिले में भी हमें मायूस नहीं होना चाहिए, हमें गमगीन नहीं होना चाहिए, क्योंकि मोमिन हर हाल में खुश रहता है। इस सिलसिले में सूरतुल बकरा की आयत नंबर 239 में तज़किरा आता है कि अल्लाह ताला ने फरमाया है फइन खिफ्तुम फरिजालन औ रुकबाना, कि अगर बदमनी की हालत हो तो आप पैदल जा रहे हों या किसी सवारी पर हों, तो जिस अंदाज से आप नमाज अदा कर सकें तो नमाज अदा करो, और उसके बाद फैजा अमीन तुम, फिर जब तुम्हें अमन मैसर आ जाए, फज़कुरुल्लाह, फिर अल्लाह को याद करो, कमा अल्लमकुम, बिल्कुल वैसे ही जैसे उसने आपको सिखाया है, मालम तकुनु तालमून, तुम जानते नहीं थे, इससे पहले तुम गाफिल थे। गोया ये हालात हैं, सिर्फ हमेशा ऐसे ही हालात नहीं रहेंगे, जब तक इस किस्म के हालात हैं तब तक हम इसी अंदाज से, ठीक है एक हम मिस कर रहे हैं इस साल सही मानों में कि हम उस किस्म की वो रूह परवर मनाजिर नहीं देख सकते हैं आज, लेकिन घरों में रहकर हम बिल्कुल मुतमईन रहें। अल शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह अलैह उन्होंने फरमाया है कि कोई भी आफत जो होती है, कोई भी मुसीबत होती है, वो बयक वक्त कुछ लोगों के लिए आजमाइश और कुछ लोगों के लिए अजाब हुआ करती है। फिर उन्हें टेस्ट भी बता दिया है, उसका तरीका देखने का, जांचने का तरीका बता दिया है, किसके लिए आजमाइश है, किसके लिए वो अजाब है। तो हमने फरमाया है कि अगर आप देखते हैं कि लोग इस मुसीबत की वजह से अल्लाह की तरफ रुजू कर रहे हैं, इस्तिगफार कर रहे हैं, तौबा कर रहे हैं, गिड़गिड़ाते हैं, मांगते हैं अपनी खताओं की बख्शिश अल्लाह से मांगते हैं, तो ऐसे लोगों के लिए वो आजमाइश है। और जो उसके बाद भी गुनाहों में मस्त रहें, उसके बाद भी वो अपने अपने धंधों में इतने मसरूफ रहें, मशगूल रहें, कि उन्हें कोई इसका ख्याल ना हो, एहसास ना हो कि हमसे कोई चीज जो है वो छीनी जा रही है, फिर उन लोगों के लिए ये अजाब है। हम आज भी हम देखते हैं कि हमारे कुछ भाई, हमारे कुछ अजीज जो आज भी इस इलेक्ट्रॉनिक मीडिया का इतना गलत इस्तेमाल कर रहे हैं, ऐसे ऐसे कामों में मसरूफ रहते हैं, बिल्कुल मगन हैं खेल कूद में, गैर जरूरी कामों में, तो लगता है अल्लाह बचाए कि ऐसे लोगों के लिए तो फरमाया शाह वलीउल्लाह मुहद्दिस दहलवी ने कि ऐसे लोगों के लिए अजाब है जो फिर भी वापस नहीं आ रहे। लिहाजा मैं बड़ी मोहब्बत के साथ कहूंगा, इंतहाई प्यार के साथ कहूंगा, एहतराम के साथ कहूंगा कि आप वापस आ जाइए, अल्लाह की तरफ वापस आ जाइए, तौबा कीजिए, और तौबा करने के साथ साथ आप अपने लिए और पूरी इंसानियत के लिए अल्लाह ताला के आगे गिड़गिड़ाइए और माफी मांगिए, ताकि अल्लाह ताला हमको फिर उसी किस्म की वो बहार दिखा दे, फिर वो खुशियां दिखा दे, फिर हम मस्जिदों को आबाद करने वाले बने, फिर मस्जिदों में वो खुशियां, वो चहल पहल, वो तरावी के रूह परवर मनाजिर फिर हमको वो देखने में मिले। अल्लाह ताला हम सबको तौफीक अता फरमाए कि हम बड़ी एहतियात के साथ और इंतहाई एहतमाम के साथ इस रोजे का इस्तकबाल करें और रोजों के लिए तैयार रहें, खुद भी अपने घर वालों की तरबियत करें, बच्चों की तरबियत करें, अपनी तरबियत करें, और खुसूसन इस महीने में कुरान पाक को ज्यादा से ज्यादा हम पढ़ें, ज्यादा से ज्यादा समझें, और फिर इसको सामने रखकर अपनी एक एक गलती और कोताही को साफ करने की कोशिश करें।
अल्लाह ताला मुझे भी आपको भी हम सबको तौफीक अता फरमाए। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।